ये रेमेडी मैं अपने बेबी के लिए बना रही हूँ। अभी वेदर चेंज की वजह से उसको थोड़ा सा कोल्ड और कफ़ हो रहा है, तो मैंने इसमें ऑयल, सरसों का तेल और अजवाइन और लहसुन डालकर एक तेल को मीडियम फ्लेम के ऊपर कुक करके उसको रेडी किया है। आप भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अभी विंटर स्टार्ट होने वाली हैं, तो आप डेली इस ऑयल से अपने बेबी की मसाज करें, ताकि किसी तरह की भी अगर ठंड लगी हो तो उससे बेबी को बचाया जा सके। ये तीनों इंग्रेडिएंट्स बॉडी को वार्म रखने में हेल्प करते हैं, तो आप फुल बॉडी पे और स्पेशली चेस्ट पे और स्पेशली पैरों के नीचे इससे मसाज ज़रूर करें। थैंक यू।